बेटा, जिंदगी के हर मोड़ पर तुम्हें दो रास्ते मिलेंगे, एक सही, एक गलत। गलत रास्ता बहुत आसान होगा, तुम्हें अपनी तरफ खींचेगा, और सही रास्ता बहुत मुश्किल होगा, उसमें बहुत सी मुसीबतें, बहुत सी परेशानियां होंगी। अगर तुम गलत रास्ते पर चलोगे तो हो सकता है शुरुआत में तुम्हें बहुत कामयाबी मिले, बहुत खुशियां मिले, मगर अंत में तुम्हारी हार होगी।